हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको तुलसी के पत्तों के आश्चर्यजनक फायदे बताएंगे, जिनको आजमाकर आप अपने लिए अनेक बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल केवल पूजा सामग्री के तौर पर ही नहीं किया जाता, बल्कि इसका इस्तेमाल अनेक औषधीय गुणों के लिए भी किया जाता है। आयुर्वेद के अनुसार तुलसी के पत्तों में आश्चर्यजनक गुण होते हैं, जो सेहत की दृष्टि से काफी फायदेमंद होते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं उन्हीं फायदों के बारे में जो आपको तुलसी के पत्ते दे सकेंगे। तुलसी के पत्तों में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यून सिस्टम को आपकी मजबूत करता है। यदि आपको सर्दी या हल्का बुखार हो गया हो तो आप मिश्री, काली मिर्च और तुलसी के पत्तों को पानी में अच्छी तरह से पकाकर काढ़ा बना ले और फिर इसे पी ले। आप चाहे तो इस पेस्ट को सुखाकर इसकी गोलियां भी बनाकर खा सकते हैं। इससे आपको सर्दी व हल्के बुखार में फायदा मिलेगा। यदि आपको दस्त हो गए हैं तो तुलसी के पत्तों को जीरे के साथ मिलाएं और पीस ले। अब इस मिश्रण को दिन भर में 3-4 बार चाटते रहें। ऐसा करने से आपके दस्त बंद होने में आपको फायदा मिलेगा। जिन लोगों को सांस की दुर्गंध की समस्या होती है, उन्हें हर रोज सुबह उठकर तुलसी के कुछ पत्तों को मुंह में रखना चाहिए। ऐसा करने से सांस की दुर्गंध धीरे धीरे कम होने लगती है। यदि आपको कहीं चोट लग जाए तो आप तुलसी के पत्तों को फिटकरी के साथ मिलाकर अपने घाव पर लगा सकते हैं। ऐसा करने से चोट और घाव जल्दी भरकर ठीक हो जाते हैं। तो दोस्तों, आप भी तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल करके अपने लिए फायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए और साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसे भी दबा दें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।